वाव, हमारे पास क्या है? थार है। ये वाव। और हमारे पास एक बॉल है। वाव। और एक हमारे पास डंपर है, उसमें पत्तियां है। और ये क्या? ये हल्क है, इसका तो हाथ टूट चुका है। ये वो। और ये क्या है? हमारे पास एक थॉर भी है, वो शायद हल्क को बुला रहा है। कितना प्यारा थॉर है हमारे पास। अब इसे चला के दिखाती हूँ। वाह। अब ये हल्क भी चलने लगा और अब वो थॉर के पास जाएगा। ये देखो, हमारी थॉर कितनी प्यारी है। अब इन दोनों को मारती है, देखो। ये गिर गया। ये और देखो गाइस, हमारे पास एक ट्रक भी है जो फूल और पत्तियां लेके जा रही है। देखो, हमारे पास कितने खिलौने हैं। अब थॉर को ट्रक में भर के ले जा रही है। और थॉर और हल्क दोनों भी जा रहे हैं। वाह। अब हम बॉल को डालेंगे। कितने प्यारे खिलौने हैं। अब देखो कैसे गिरता है सब। ये अब ट्रक थॉर को लेके जा रही है। ओह नो।